टीवीएस ने इंडियन मार्केट में टीवीएस अपाचे आरटी R310 बाइक को लॉन्च कर दिया है, जिसकी कीमत 2,43,000 रुपये एक शोरूम रखी गई है। कंपनी की तरफ से अपनी इस स्पोर्ट बाइक की बुकिंग पहले ही स्टार्ट की जा चुकी है, जिसे 3,100 रुपए की टोकन मनी के साथ बुक किया जा सकता है। इस बाइक को 3 वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, जिसमें पहला आर्सेनल ब्लैक कीमत 2,43,000, बिना क्विक शिफ्टर के आर्सेनल ब्लैक कीमत 2,58,000 और फ्यूरी येलो कीमत 2,64,000 रुपए एक शोरूम रखी गई है। और न्यूज के लिए द हिंदी इंसाइडर के चैनल को सब्सक्राइब करें।